व्लॉग चल रहा है, व्लॉग। एक्टिंग करो, एक्टिंग। और इतना क्यूट फेस बना है, शाबाश, अच्छे व्यू जाएंगे। हे गुड मॉर्निंग गाइस, अभी बज रहे हैं सुबह के 7:30 और हम लोग अभी बिस्तर में हैं। अंकिता सुबह 5 बजे से उठ रही थी, बीबी को सुलाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मम्मा सुबह बेटा अभी तक जाग रहा है ना। मतलब ये सो ही नहीं रही, ना ही दूध पी रही है। बीच में थोड़ा सा इसने दूध तो पिया है, लेकिन वैसे पी नहीं रही है। तो मैं अभी इसको खिला रहा हूँ और अंकिता अभी जस्ट सोई है। हाय पीपल, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू टुडेज ब्लॉग। आज है 3 मार्च और आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। हम सब भी ठीक हैं। बेबी और पापा की क्लिप आपने भी देखी, दोनों कितने घोड़े बेच के सो रहे हैं मुझे उठा के। मैं जब तक सोने की ट्राई करती हूँ बेबी नहीं सोती है। और अब जब ऐसा हो गया कि मुझे उठना है, मुझे चाय नाश्ता बनाना है, काम वाली आने वाली है, अब उसको नींद आ रही है। और उसके कान के पास में उसके पापा इतने जोर जोर से खराटे ले रहे हैं, बट मजा आ रहा है, मैडम हिल जाए ऐसे तान के सो रहे हैं दोनों, इतने क्यूट लग रहे हैं ना। आपने क्लिप में देखा ही है। सो मैं अब चाय बनाती हूँ। रात को बहुत तेज आंधी आई थी, शायद 2 बजे के आसपास। बारिश आई नहीं आई, ये पता नहीं, बारिश तो नहीं आई बट आंधी थी बहुत तेज। मेरी आँख खुली थी आंधी से। और मोटू को मैंने बोला मोटू कपड़े सूख रहे हैं, बाहर उतार के लाने हैं। बल्कि वो चेयर पे पड़े हैं ना कपड़े सारे, वो उतार के लेके आए थे। ये बेबी के कपड़े मुझे बाहर रखने हैं अभी फटाफट से। पापा को जगा ले बेटा, पापा को जगा लो, पापा को जगा लो। सो रहे हैं, बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करी। मैंने इसको फेड करा दिया, ब्यूटी दी है। अब मैं चाय बनाने जा रही हूँ। ले लो, लो पकड़ो, पकड़ो इसको, पकड़ो, ये ले लो एक। अरे ब्लैंकेट से कौन खेलता है? फाइनली हमारा कुमकर्ण जी उठ के आ गया है बच्चे को लेके। पता आप कितने जोर जोर से कराटे लेते हैं। रिकॉर्ड किया? हे भगवान, अगर आप में से आपका बच्चा अगर सो नहीं रहा, मैं खराटे सुना देता हूं, मतलब सुना देना, सो जाएगा। हाँ, ये ऐसा ही हो रहा था। ये बहुत घोड़े बेच के सो रही थी। नाश्ता रेडी, लेट्स गो इन द रूम। अब कलेगा मछली। प्रोटेक्टिव फादर। इसमें और प्रोटेक्टिव वाली क्या बात है भाई? मेरे बच्चे को नुकसान है तो मैं कैसे रेस्क्यू जाऊं? टैग हटा रहे हैं तो सर ये करिए, दे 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 दे, दे हाथ फैलाए रखा बेचारी ने कब से। मेरा था, मेरे पापा ने ले लिया। अब मेरा गिर गया, दे दो वापस। मैं ले लूं? पापा को दे दे, दे दे, दे दे, ए मत लो, दे दे, ए मेरे ओए नहीं देगा। खट्टा ले लो पापा। नहीं ले, अपना चाहिए इसको खिलौना। छोटिया इतना आलसी है ना, अगर इसको उम्मीद होती ना कि मेरे हाथ में कोई चीज पकड़ा देंगे, हाँ। वो हाथ हिलाएगा भी नहीं। पता है ये ऐसा है। अभी देखना, अब इसको पता है कि इसको यहाँ ये मिल सकता है, तो अभी यही रखेगा हाथ और वहां से पकड़ने की कोशिश भी नहीं करेगा। आलसी, इसको आलसी बोल सकते हैं, स्मार्ट भी बोल सकते हैं। इसको बोलते हैं स्मार्टनेस। बताऊं क्यों? अगर ये आलसी नहीं निकला तो ये स्मार्टनेस है, क्योंकि इसको पता है कहाँ पे दिमाग लगाना है, कहाँ पे मुझे एनर्जी। ओए नहीं। अच्छा ये बात थी क्या? ठीक है, ओके। मैं देख रही हूँ हमारे पुराने व्लॉग्स, वो पड़े हैं कपड़े जो मुझे समेटने कल के धुले हुए। और ये है मेरा नंगू बच्चा जो टीवी देख रहा है, और ये है इसका सेटअप। मैं उसको नहला के लाने वाली हूँ। टाइम हो रहा है 1:15 और 3:30 बजे आने वाली है अर्बन क्लैप वाली दीदी। और पीछे आप देख रहे हो मैंने ऊपर तक चढ़ा के पाइचे, क्योंकि मैं इसको नहलाऊंगी तो मैं थोड़ी बहुत गीली हो जाती हूँ, इसलिए। तो अर्बन क्लैप से हम करेंगे सेल्फ पैम्परिंग, बोले तो वैक्सिंग, थ्रेडिंग एंड क्लीन अप।
आई एम नॉट अ फेशियल काइंड ऑफ गर्ल, सो मैं ओए पेटू क्या हो गया, फटाफट बेबी को नहला के रेडी करता है, फिर मुझे भी नहाना है। सो बस जल्दी से। चाय इज टोटली रेडी आफ्टर टेकिंग बाथ एंड व्लॉग अभी भी चल रहा है। क्या आज दूध पिला के खिलाएं तुमको। टमी टाइम कर लेती है बीच बीच में, थोड़ा थोड़ा मैं देती रहती हूँ। टमी टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बच्चा, क्योंकि उससे उसकी मसल स्ट्रेंथ होती है, गैस निकल जाती है और उसका सर भी गोल रखने में हेल्प मिलती है। इसमें इतनी अच्छी दिखा करती थी। सी हमारे पुराने व्लॉग्स देखिए, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही अच्छे व्लॉग्स बनाते थे हम, इतने लाइट माइंडेड। इवन मैं कितने भी व्लॉग में सुबह से व्लॉग्स ही देख रही हूँ। आज के वीडियो में इधर आओ चल रहा है। अरे कैमरा दिखा दे तुमने। मुझे कपड़े समेटने हैं अभी, ये दोनों तो ऐसे ही करते रहेंगे। So cute। सही टाइम पे सो गई है, 5 बज रहे हैं। अर्बन क्लैप वाली दीदी भी आने वाली है, इसको वेट करा दिया, अब सुला देता हूँ। क्या बात है, मेरा पति आजकल बहुत कमाऊ हो चुका है, बीवी की हेल्प करने वाला। मोटर ने चाय बनाई और है। एक चीज के लिए पहले सॉरी बोल रहा हूँ, क्या? माहौल वाले से पहले मेरे को पता ही था, मैंने बोला था उठने की। तो मैं दो काम कर रहा था यार, अब कैसे करे आदमी? मेरे आगे एक चिप्स भी तो खाना होता है। मैंने मोटे को बोला था थोड़ी चाय बेचारी उसके लिए बना लेना, तो दोनों बस हम दोनों की भर दिए कप। दिस इज द निंजा टेक्निक चाय निकालने की, सूप वाले चम्मच से, उसे गिरती भी नहीं है और फटाफट भी निकल जाती है। तो ये है निक्की, और आपको मैंने शायद 3rd टाइम बुलाया ना, तो अर्बन कंपनी के साथ भी मेरा 3rd एक्सपीरियंस है और इनके साथ भी 3rd। मैंने किसी और को अब तक बुलाया नहीं है। शी इज़ सो हम्बल एंड नाइस। एंड ये इनका पूरा सेटअप है, ये सब कुछ अपना लेके आते हैं, इवन सैनिटाइज़र, सब कुछ, एवरीथिंग। सो अभी स्टार्ट करेंगे। चाय ये पीती नहीं है, मैंने इनको ऑफ़र की। दिस इज़ माई टी। मेरे बच्चे ने ना अपनी लाइफ में पहली बार रोल किया है। ये एक्चुअली पीठ की बल यहाँ लेटी हुई थी, और इसके लिए, कीड़े के लिए, ये भी पेट की बल आ गई अपने आप ही। पर मुझे पता है ये रोने वाली है, क्योंकि अभी काफ़ी आड़ी टेढ़ी हो रही है। मैं इसको फटाफट सही कर लेता हूँ। एक्चुअली इस बेड पे मैं भी ना पेट के बल ही लेटा रहता हूँ, काम करता रहता हूँ, और आज इसको भी ऐसा लेटे देख के मेरे को बहुत वियर्ड सा लग रहा है। मतलब अच्छा फील हो रहा है, वियर्ड तो नहीं। रिकॉर्ड नहीं हो पाया वो पल, लेकिन बहुत खास रहेगा मेरे लिए। तो मैं कैसी भी लग रही हूँ, बट ये क्लीन अप चल रहा है। वापस रोल करेगी, करेगी करेगी करेगी, कर गई, रिकॉर्ड कर लिया, कर गई। सो गाइस, अभी अंकिता का फेशियल चल रहा है, और मैं और बेटा सिंह टाइम पास करने में लगे हुए हैं। कैसे ना कैसे कोशिश कर रहे हैं कि बेटा सिंह रोए ना और पापा सिंह के पसीने ना छूट जाए, है ना? हाँ, पू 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 पी पुई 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 पुई। ये हाथू अटक, ये हाथू किसका है? ये हाथू बेबी का नोजू ले गया, दिशुम। ये नोजू, ये लिपू भी ले गया, ये लिपू, ये चिन भी ले गया, ये चिन, सब ले गया। दिन में बिल्कुल टाइम नहीं मिला, पता नहीं दिन पूरा किस में निकल गया, और शाम मेरी पूरी चली गई अर्बन क्लैप में। सो अभी मैं धुल रही हूँ, बेबी के कपड़े धुलेंगे, वो अंदर ही सूखेंगे तो सुबह तक सूख जाते हैं। चलिए अंदर भी हैं, बेबी के कपड़े धुल रहे हैं, जिसने ब्लैंकेट में सुशु कर लिया था इसलिए, और फिर इसके बाद धुलेगा हमारे कपड़ों का बैच। मुझे अभी नहाना है। तो ये चल रही है मेरी पैकिंग। सबसे पहले मेरा सामान पैक हुआ, फिर हमारे छुटकों का। अभी बेबी के कपड़े मुझे अच्छे से पैक करने हैं। इसका तो अलग ही बैग रेडी होता है, तो पहले मैं अपना कर लेती हूँ मेजर। मुझे सूट ले जाने पड़ेंगे, क्योंकि वहाँ कई जगह हमको विज़िट करना पड़ेगा, मंदिर एंड ऑल। तो गाइस, ये हो रही है हमारी पैकिंग की तैयारी। ये मैंने नेक सपोर्ट भी ले लिए हैं, और ट्रॉली बैग अभी अंदर से निकाला है मैंने, और अब गद्दा हटा के हम सामान वापस रखते हैं। गद्दा बच्चे को मैंने इस साइड सुला दिया है, बहुत केयरफुली करना पड़ता है बच्चे के साथ काम। पति के पहलवान होने का फ़ायदा बहुत है गैस। हट्टे कट्टे आदमी से शादी करो, बहुत मज़े करोगे तुम। ये बैग मैं बाहर इसलिए खोल रही हूँ क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे बैग हैं, और चेन की बहुत आवाज़ होती है, तो बेबी उड़ जाता है। बेबी होने के बाद बहुत सोच समझ के सब कुछ करना पड़ता है। ये बैग से भरा हुआ है पूरा। ओह माय गॉड, किचन की हालत देखो। मैं दोपहर से आई नहीं हूँ, मोटू ने क्या हाल बना रखा किचन का।
किचन अरेंज होगी बाद में, क्योंकि मुझे पहले पैकिंग करनी है। बेबी एक बार उठ के बीच में फीड लेगा, तो मुझे भूख लग रही है। मैं फटाफट से दूध गर्म कर लेती हूँ, दूध के साथ कुछ खा लेती हूँ। इसमें 2 ब्रेड बचे, तो मैं सोच रही हूँ इन दोनों ब्रेडों को सेक लेती हूँ। ये बर्तन धुले हुए हैं, सारे जमा देती हूँ, किचन का प्लेटफॉर्म क्लीन कर देती हूँ। उसके बाद मेरे को कोई टेंशन नहीं, बस खाना बनाना रहेगा। ये दूध गर्म हो रहा है यहाँ पे। इसके बाद मैं कॉर्नफ्लेक्स खाऊंगी। ये सब सामान जो फ्रिज में रखना है फटाफट रख देती हूँ। फ्रिज हमको बंद करके जाना है, क्योंकि हम 10-15 दिन के लिए जाएंगे एटलीस्ट। तो इसमें जो भी सामान है सब निकालना है। बीच में एक बार बेबी को संभाल लेते हैं। फाइन, बड़ी लाइट बंद कर देती हूँ। 2 ब्रेड थी, मैंने सेक लिए और ये सब्जी है, मतलब पनीर, और ये मैं सेक के मैं एक सैंडविच बना लूँगी मायनीज डाल के। दूध गर्म हो चुका है, दूध पीऊँगी। स्लैब में क्लीन कर चुकी हूँ एकदम। 2-4 बर्तन थे वो धुल दिए हैं। इधर मैंने इकट्ठा कर दिया है कि ये हमें कंज्यूम करना है, और ये सब सब्जियां मिला के मैं बढ़िया से मिक्स वेजिटेबल बनाऊंगी, जो हम कल रास्ते में खा लेंगे और रात को भी हो जाएगी। एक नारियल पानी है, ये पीना है। मतलब कुछ घर में ऐसा नहीं छोड़ के जाएंगे जो पीछे से वेस्ट हो। आलू प्याज का कुछ बिगड़ता है नहीं। और एक अमरूद और एक पपाया पड़ा है, ये भी हमें फिनिश करना है। या तो टिफ़िन में ले लेंगे सुबह काट के, रास्ते के लिए पपाया थोड़ा बहुत खा लेंगे रात को। तो मेरी सब्जियाँ और पनीर थोड़ा सा फ्राई हो रहा है, तो मुझे सबसे अच्छा लगता है सैंडविच डाल के। इसमें 1 कप मिल्क का पी के, और मैं आधे घंटे में पैकिंग कंप्लीट कर दूँगी। और यहाँ देखो, मोटे की टी-शर्ट पड़ी है, बेबी के टॉयज़ पड़े हैं। मोटा समेटना नहीं जानता। खाली चिप्स का पैकेट पड़ा है, 3 शीट पड़ी हैं। मुझे वॉलेट भी यहीं पड़ा है, मतलब हद है आदमियों के आगे। डस्टबिन में डाल के आती हूँ, सब समेटना पड़ेगा मुझे। सब काम एक साथ हो रहे हैं। बेबी कपड़े धुल चुके हैं, मैं अपने हम लोगों के कपड़े एक बैच में डाल चुके हैं मशीन में। इसकी चाबी मैं लेके आई हूँ। इसके अंदर से मुझे अपनी लहंगा लुगड़ी निकालने हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे फंक्शन होने वाले हैं और बहुत मज़ा आने वाला है। तो मुझे मेरे लहंगा लुगड़ी भी चाहिए। मेरी घाघरा लुगड़ी मैंने रख ली है बाहर पहनने के हिसाब से। कुछ वहाँ रखी ओढ़नी, इसको पैक कर देते, वापस बंद कर देते हैं। ये बन रहा है खाना रात के 10:30 बजे। पनीर और मटर पनीर बन रहा है, नकली वाला। कल खरीदना नहीं पड़ेगा, भरना नहीं पड़ेगा घर के लिए, है ना। मैं रोज थोड़ा मतलब खुद ही खिला हिसाब से तो मैं लाया, मैंने वो पैकेट खोल लिया। मुझे सब ले तो क्या तो लेना, तो मैंने बोला कि चलो आज सब्जी बना ली। मेन बात में अभी क्या हुआ, मेरे कान बजने लगे, बेबी की आवाज़ सुनी देती है। जैसे अभी वहाँ पे मेरे को ऐसा लगा कि बेबी जग गया, उसने आवाज़ लगाई थी। मैंने अंकिता बोला, अंकिता भाग। और पता है ये का ये ना, मैं शक्ति की बात करा, मुझे शक्ति डॉक्टर के पास वहाँ बैठे थे, ठीक है। और मेरे को पता नहीं कैसे लगा कि मेरे को छोड़िया बाहर से आवाज़ दे रहा है ना। मैंने रिएक्ट किया, हाँ। फिर एक बार है ना, फिर हंसने लगे। तो इसका थोड़ी देर बाद है ना, मेरे को ऐसे बात है कि क्यों बोल रही कि मोटू इधर आ, है ना, बाहर से किसी को बुला रहा होगा, है ना। और बस खड़ा भी हो गया कि हाँ आ रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे अंकिता मतलब बिल्कुल संभाल रही थी ना। तो ये आवाज़ फटाफट भागना चाहे कुछ ही करो, छोड़ छुड़ा के। और इतना कल हुआ था अपने साथ, है ना। कल भी हम यहाँ पे किचन में मैं खाना बना रहा था, मैं खाना बना रहा था इस घर में, इस घर की मर्जी खाना बनाते हैं। और फिर इसके बाकी पूरा खाना दूंगा। तो कल भी ऐसा हुआ, तो कल भी मेरे कान बजने लग जाते हैं यार कि छोटे आपको बुला रहा है, भागो। मैंने किचन साफ की, अभी ये गंदी जो हुई है ना, ये सारी मुझे करनी थी। ये देखो, और मज़े की बात तो डायपर के खाली बैग में हमारे शूज़ हैं दोनों के। ये ऐसे कुछ है, वो हमारी पैकिंग सारे के सारे डन।